हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस छोटे से मिनी ब्लॉग में। मेरा नाम है जीशान। आप मेरे पीछे ये गाड़ी देख रहे होंगे। मैं करने वाला हूँ इस गाड़ी की डिलीवरी और इसमें जो भी पूरा एक्सपीरियंस है आपसे शेयर करूँगा, कस्टमर क्या क्या करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। आज हम करने वाले हैं पूरा एक कैप्चर सारा मोमेंट, कस्टमर किस तरह से गाड़ी की डिलीवरी लेते हैं। तो वीडियो में बने रहें। थैंक यू। It's just a beat. Now move your body.